वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हर जुम्मा को दाल गोश्त बनाती थी, बट ये टाइम मैंने जुम्मा को नहीं सैटरडे को दाल गोश्त बनाई हूँ। चिकन का दाल गोश्त बना रही हूँ एंड विद जीरा राइस। पहले मैंने तेल गरम कर ली, इसके अंदर मैंने जीरा डाल दी हूँ और इसके बाद मैंने चावल ये टाइम ना बारीक कोलम नहीं ली, बासमती का ली, क्योंकि बारीक कोलम चावल मेरे पास ख़त्म हो गए थे। और बासमती का जीरा राइस बहुत ही यम एंड डिलीशियस होता है, जो होटल में भी तो बासमती का ही मिलता है जीरा राइस। तो मैंने सोची मैं आज अपने घर में बासमती वाला जीरा राइस। दाल बॉईल हो गई थी, गाढ़ी थी। मैं पहले दूधी को बॉईल करके रख देती हूँ, पानी भी साइड में रखती हूँ, ताकि जो भी अगर उसमें पानी ऐड करना हो तो मैं दूसरा पानी नहीं